99% लोग इसे इंजन समझते थे, पर सच कुछ और है। जी हाँ दोस्तों, अभी मैं खड़ा हूँ पीलीभीत रेलवे स्टेशन पर और यहाँ पर खड़ी इस चीज को देखकर आधे से ज्यादा लोग कहते हैं कि ये इंजन है, लेकिन सच जानकर तुम भी हैरान हो जाओगे। दरअसल ये कोई ट्रेन का इंजन नहीं है, बल्कि ये एक स्टीम क्रेन है। पहले रेलवे में कहीं एक्सीडेंट होते थे या कोई भारी सामान उठाना होता था तो इस क्रेन का इस्तेमाल किया जाता था। ये भाप से चलती थी, लगभग 35 टन का वेट उठा सकती थी। 35 टन, समझ रहे हो भाई? 35 टन भाई बहुत होता है। मतलब ये सिर्फ खड़ी हुई एक मशीन नहीं है, बल्कि रेलवे की पुरानी ताकत और तकनीकी का हिस्सा है। और यहाँ आज इसे इसलिए रखा गया ताकि लोग इसे देख सकें। ओवरऑल वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, और हाँ फॉलो जरूर कर लेना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।